गुड मॉर्निंग दोस्तों। अभी ये प्लॉटर आया हुआ है असम सिलचर से। तो इसमें कुछ प्रॉब्लम आया हुआ है, अभी देखना पड़ेगा। ये रहा प्लॉटर, ये भैया लोग आया हुआ है सिलचर असम से। तो अभी मैं इसको ऑन करके देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है इसमें। इसमें तो कीपैड ही नहीं है, तो शायद कीपैड लगाना पड़ेगा एक नया। और चलिए बाकी देखता हूँ। तो ये मशीन में प्रॉब्लम हो रहा है कि कटिंग होते होते बीच में आने के बाद फिर रिटर्न चला जाता है, और इसका कीपैड में रेड लाइट ऑटोमेटिक जल रहा है। तो सबसे पहले मुझे कीपैड चेंज करके देखना पड़ेगा इसका जो प्रॉब्लम है। लेकिन उससे पहले मैं एक बार कटिंग करके देखूंगा, ब्लैंक कटिंग। तो इस मशीन में प्रॉब्लम ये हो रहा है कि ये पावर सप्लाई बोर्ड से जो आउटपुट जा रहा है मदरबोर्ड तक, वो चलते चलते ये हीट हो जाता है। तो हीट होने के बाद इससे वोल्टेज कम हो जाता है, जिसकी वजह से मशीन का जो ये डिस्प्ले में जो रेड कलर लाइट होता है ये ब्लिंकिंग करना चालू हो जाता है, और ये कटिंग बीच में जाकर अटक जाता है। तो इसलिए मैं अभी इसमें नया मदरबोर्ड को रिप्लेस कर रहा हूँ। उसके बाद मैं कटिंग करके देखूँगा, बड़ा फाइल मारने के बाद अटकता है क्या नहीं है। ये रहा इसका नया मदरबोर्ड। तो इसका मदरबोर्ड अभी पावर सप्लाई बोर्ड इसका लग चुका है अभी। तो मैं इसमें अभी कटिंग दे रहा हूँ। तो मैंने अभी इसमें एक ब्लैंक फाइल कटिंग कर रहा हूँ। मुझे ये भी देखना है कि चलते चलते क्या ये कैरेज बीच में रुक जाता है या नहीं, और ये जो आपका ऑनलाइन लाइट है ये रेड लाइट होकर ब्लिंकिंग होता है, वो चीज़ अभी मुझे देखना है। इसलिए मैंने काफ़ी लंबा फाइल एक छोड़ा हो, देखता हूँ ये कब तक होता है। तो पावर सप्लाई बोर्ड लगने के बाद वो प्रॉब्लम नहीं हुआ, जो बीच में ये अटक जाता था और डिस्प्ले ब्लिंकिंग करता था। अभी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, मतलब पावर सप्लाई बोर्ड का ही प्रॉब्लम है। तो ये रहा पावर सप्लाई बोर्ड। इसमें ज़्यादातर ख़राब होता है ये वाला चीज़, जो बाहर में मिलता नहीं है। ये अभी कंप्लीट हो चुका है। ये वीडियो आप लोग देखिए, और आपको इस कुछ टाइप अगर ज़रूरत पड़ता है रिपेयरिंग के लिए या कुछ स्पेयर पार्ट्स के बारे में आपको जानकारी लेना है तो आप मेरे साथ कांटेक्ट कीजिए। मेरा एड्रेस हो गया आसाम गुवाहाटी, शॉप नेम ग्राफिक्स पॉइंट, और मेरा फ़ोन नंबर हो गया 9678803395।